तो आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ वेट लॉस प्री वर्कआउट ड्रिंक। तो मैंने इसमें डाला है हाफ लेमन और एक पाउच जो कॉफ़ी का आता है 2 रुपये वाला, वो फुल डालना है हमें पूरा। और इसमें डालना है हमें वार्म वाटर, मतलब गर्म पानी। ये आपके लिए प्री वर्कआउट के लिए बहुत बेस्ट ड्रिंक है। तो इससे आप अपना वेट लॉस भी कर सकते हैं और प्री वर्कआउट के लिए आपको एक एनर्जी भी देगा ये। तो मैंने अपना वेट लॉस ड्रिंक, प्री वर्कआउट ड्रिंक रेडी किया है। तो अब मैं इसको धीरे धीरे सिप करके अपना इनटेक करूँगी। तो अगर आपको अच्छा लगे तो ये वीडियो आप लाइक कर सकते हैं, शेयर कर सकते हैं और मेरे चैनल को सब्सक्राइब